हमेशा के लिए। वो तो कल ही पता चलेगा। चलो सो जाते हैं। So good night everyone. Put the mobile charger in this. Good night, Mama. Ulta. Good night. Put it ulta. Come on. Volcano. Vent uसे. No, put it in the other mobile. तो मैं सोचा था कि क्यों ना हम तुम और मैं Ulta. Again doing तुम्हें कोई प्रॉब्लम ना हो। मुझे ऐसा लगता है कि Come on. तुम्हारी पसंद और मेरी पसंद में जमीन आसमान का फर्क है। मुझे नहीं लगता। ये बता तुम छुट्टियों में क्या करना पसंद करती हो? सीपीए जमा करना और उन पर लेबल लगाना। क्या बात है? मैं भी सीपीए बहुत पसंद करती हूँ। हाँ। मिक्सर स्पिनिक मेरा फेवरेट है। तुम्हारा फेवरेट क्या है? तुम्हें यकीन नहीं होगा पर वो मेरा फेवरेट भी है। मैंने झूठ कहा। मिक्सर स्पिनिक कोई सीपी नहीं है। Put it in that again. Other one. Put it in again. ऐसे नहीं पटेगी। अच्छा। 12 महीने में इसे 12 तरीके से पटाना सिखा दूंगा। ठीक है। तो आपकी क्या सलाह मिस्टर लव करूं? मैं बहुत दिनों से तुमसे बात करना चाह रहा